Hi guys, welcome back to my channel and I'm back with another video. This time I'm back with jewelry haul. इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाली हूँ जितनी भी ज्वेलरी मैंने खरीदी है. Exactly this video is about jewelry haul. So yes, without wasting any time, let's jump on the video now. But before that, do not forget to follow me on Instagram @stylewithrashi for fashion, styling, DIY videos. So yes, and don't forget to like, share, subscribe and don't forget to press the bell icon because every time when I'll be uploading a new video, you will get notified. Now let's jump on the video. ज्वेलरी मैंने खरीदी है ये कोई ऐसे वेबसाइट वगैरह से नहीं खरीदी है. I shopped it from an Instagram store. Trusted Instagram store, exactly that's why I'm recommending you. इन सारी ज्वेलरी का जितना भी लिंक है वो मैं Instagram हैंडल मैंशन कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप जाके चेकआउट कर लीजिएगा वो Instagram पेज, Instagram स्टोर. सो या लेट्स गेट स्टार्ट विद द वीडियो. So the first earring I got, this silver piece of earring, this is from everstylish.com and this was pretty cheap and plus ये इतना ज़्यादा ट्रेंड में था ना गाइस कि मैं रोक ही नहीं पाई अपने आप को इसको लेने से. एंड लुक सो ब्यूटिफुल विथ साड़ीज, विथ सूट्स, विथ चिकनकारी कुर्तीज. इवन मैंने अपने इंस्टाग्राम पेज पर भी इसको नेकलेस के साथ पहना, इट वॉज रियली लुकिंग ब्यूटिफुल. Now the another pair of earring I got is this golden pair of earring which was also very cheap and मुझे इसकी ये बात अच्छी लगी, इसमें जो petals हैं नीचे वो बहुत ही pretty लगते हैं. It looks so beautiful, it looks so adorable that I couldn't resist myself to you know buy this. And ये gowns वगैरह पे, white kurtis पे, even you know t-shirts वगैरह पे भी आप पहन सकते हैं. Floral tops के ऊपर भी बहुत ही अच्छा लगेगा. Night में भी आप इस earrings को carry कर सकते हैं. I really love these kind of golden jewelry. Now the another pair of earring I got is also a silver pair of earring. और ये शायद आपने कृति सेनन को भी पहने हुए देखा होगा या बहुत सारे इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर्स को पहने हुए देखा होगा, उनकी चिकनकारी कुर्तीज़ पे, उनके एथनिक सूट्स पे. इवन आप बोहो लुक भी क्रिएट कर सकते हैं इस ईयरिंग्स के साथ. मुझे बहुत ही प्रिटी लगे ईयरिंग, जो चांदबाली वाला लुक दे रहा है, जो नीचे जो पत्तियाँ टाइप टंगी हुई हैं, बहुत प्यारा, बहुत ब्यूटिफुल लुक दे रहा था. सो आई गॉट दिस विच इज़ ऑल्सो वेरी चीप. सो येस, I was literally loving this. और बहुत सुंदर लगते हैं आपके चेहरों के ऊपर, बहुत ही ज़्यादा. एंड the another pair of I got is this also the same kind of जो पहला वाला था उसी पैटर्न में मैंने ले लिया, बट दिस इज़ ऑफ गोल्डन कलर. मैंने ये वेस्टर्न ज्वेलरी के ऊपर यू नो वेस्टर्न कपड़ों के ऊपर पहनने के लिए लिया था. तो येस, आई रियली लव दिस. एंड प्लस ये हार्ट शेप में भी था, तो विच वॉज अ डिफरेंट type of earring for me. So yes, the another pair I got is this very simple. This will look good you know on gowns, jaise a little black dress pehante hain raat ke liye, even on you know romantic date nights ke liye jaate hain, date night dinners ke liye jaate hain. Bahut hi perfect hai, which is very simple. Agar aap aisi ladki hai jinko heavy jewelry pehnna pasand nahi hai, but you can also go with these kind of earrings. Jo bahut hi simple, elegant, at the same time adorable bhi lagte hain. So yes, ye bhi bahut hi pretty cheap the. And yeah, I really love this. Now the another pair of earring I got, this black metallic kind of earring. मैंने black इसलिए लिया क्योंकि black most of the outfits के ऊपर चला ही जाता है. Even अगर मैं इनको कुर्तीज़ traditional wear के साथ भी पहनूंगी तो भी अच्छा लगेगा. Offices में blazers के साथ you can still carry these kind of earrings. So I got this. And this was looking very you know simple, very elegant, very classy. So it has a matte finish. So yeah, I really love this earring. Now the another pair of earring, ये मुझे समझ भी नहीं आया मैंने क्या ले लिया. अभी वापस तो हो नहीं सकता और मुझे नहीं पता, इट्स इन द हार्ट शेप, वेरी सिंपल. पता नहीं इसमें मैं शायद सोच रही हूँ इसमें पर्ल जो होते हैं ना मोती वो इंसर्ट कर दूँ एंड दैट्स इट, तब शायद वो अच्छा लगे. बट ऐसा खाली बहुत प्लेन, बहुत ही अजीब सा लग रहा था. ठीक है, इतना ज़्यादा महंगा भी नहीं, इट वॉज जस्ट ऑफ 99 rupees. सो ओके, मैं इसमें कुछ क्रिएटिविटी करके मैं कर लूँगी. नाउ द अनदर पेयर ऑफ इयरिंग्स आई गॉट इज फ्रॉम वेस्टर्न ज्वेलरी होलसेल. नाउ ये जो इयरिंग है काफ़ी पहले ले लिए थे बट मैं हॉल में दिखाना भूल गई थी पिछले हॉल में. नाउ ये वुडन टाइप के, नॉट एक्चुअली वुडन बट आई डोंट नो व्हाट काइंड ऑफ मटेरियल इज दिस, बट ये बहुत ज़्यादा लाइट है, बिल्कुल भी हैवी नहीं है. ईयर्स को पेन भी नहीं करते हैं और मुझे गोल्ड ज्वेलरी से तो बहुत ऑब्सेशन है. सो येस, द अनदर पेयर ऑफ इयरिंग इज ऑल्सो दिस. दिस वॉज फ्रॉम अ पॉली बैग मटेरियल. ये जो आसपास जो वाइट वाइट देख रहे हो वो पॉली बैग से बना था, लिटरली इट वॉज अ पॉलीथिन मटेरियल. एंड आई रियली लव दिस, स्पेशली वाइट मैंने समर्स के हिसाब से लिया था. सो येस, आई वॉज लिटरली क्रशिंग ऑन दिस टाइप ऑफ इयरिंग्स क्योंकि उनका ज्वेलरी कलेक्शन बहुत ही यूनिक है, नॉर्मल नहीं है, बहुत ही यूनिक है. सो येस, द अनदर पेयर ऑफ इयरिंग आई गॉट इज दिस फॉर नाइट लुक्स बेसिकली.
सो इसके ऊपर वो जो पर्ल जो डिटेलिंग्स होती हैं, यू नो डायमंड डिटेलिंग्स है स्पेशली फेक डायमंड ऑब्वियसली, एंड आई रियली लव दिस क्योंकि नाइट लुक्स के ऊपर बहुत ही परफेक्ट लगता है। मैंने इसको अपनी लिटिल ब्लैक ड्रेस के साथ भी पहना, इट लुक्स सो ब्यूटिफुल। नाउ द अनदर पेंडेंट आई गॉट इज़ फ्रॉम पैंटलून्स, ये कोई स्टोर वगैरह से नहीं है, मेरी मॉम खुद, मैं मॉम के साथ गई थी तो मैंने लिया था, बस जस्ट अ फ्लावर एंड आई लव दिस। और ये चेन मेरी खुद की है तो मैंने इस पेंडेंट को चेन के साथ फंसा लिया एंड दैट्स इट। नाउ द अनदर पेयर पेयर ऑफ नेकलेस आई गॉट इज़ फ्रॉम वेस्टर्न होलसेल ज्वेलरी ओनली। दिस इज़ अ यू नो ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में भी है नेकलेस, तो मैंने ये ले लिया, बट ये अवेलेबल है ही नहीं, आउट ऑफ स्टॉक हो चुकी है। और मेरे फ्रेंड्स ने भी पूछा उनसे कि अब मिलेगी, तो उन्होंने बोला अब शायद ये नहीं मिलेगी, सो बैड लक, बट आप बाकी ज्वेलरी उनकी चेकआउट कर सकते हैं। और ये भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है टॉप्स के साथ, ड्रेसेस के साथ, गाउन्स के साथ। नाउ द अनदर पेयर ऑफ नेकलेस आई गॉट इज़ दिस, ये लीव्स पैटर्न में है, ये भी आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है गाइस, सीरियसली आई एम सो सॉरी। एंड आई रियली लव दिस क्योंकि ये इतना लगता भी नहीं कि आपने नेकलेस पहना है, जस्ट लाइक यू नो वेरी प्रिटी लाइट, यू नो परफेक्ट फॉर समर्स, परफेक्ट फॉर ऑफिस, परफेक्ट फॉर यू नो डेट नाइट डिनर्स। सो आई वॉज लिटरली क्रशिंग ओवर दीज काइंड ऑफ ज्वेलरी, तो मैंने बोला भाई ले ही लो। अनदर पेयर ऑफ नेकलेस आई गॉट इज दिस, ये लॉकेट में, ये टी शर्ट्स हाई नेक है ना उसके ऊपर, बहुत बहुत सुंदर, बहुत क्यूट, बहुत ही टॉम बॉय लुक देता है, स्पेशली दिस इज इन गोल्डन कलर। सो या आई गॉट दिस, तो मुझे बहुत पसंद आया था। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा तारीफ करी थी इंस्टाग्राम पे कि कहाँ से लिया, कहाँ से लिया, कहाँ से लिया, सो आई थॉट टू यू नो शो इट इन दी हॉल ओनली, एंड डिटेल्स के साथ मैं आपको बता दूँ। So that was about it guys. I hope you guys like this video or love this video. Tell me in the comment section that which earring or which necklace you like the most. So yes, description box mein sari details, Instagram store wagera ki you can check it out. And main milti hu agle video mein, tab tak ke liye bye bye, take care, stay safe, stay home. And don't forget to follow me on Instagram for fashion styling DIY videos. @StyleWithRashi is my Instagram handle. And do not forget to like, share, subscribe and press the bell icon so that every time I upload a new video, you will be notified. Till then, bye-bye.